इस एसी में साउंड जो कर रहा है उसको सुनिए, ट्रैक्टर की तरह एकदम साउंड कर रहा है। 1500 से 2000 का खर्च मात्र हम ठीक किए यहाँ पर 5 रुपये में। वो देखिए कैसे ठीक किए। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ताकि ऐसी जानकारी दोस्तों मिलता रहे। और देखिए यहाँ पे फेविक्विक से हम आटा का लेकर के इसको मजबूती के लिए लगा करके और मात्र 5 रुपये में यहाँ पे ठीक किए प्रॉब्लम को। देखिए फिट फाट कर दिए। और इसका ब्लोअर बिना आवाज़ के चल रहा है, एकदम फर्स्ट क्लास, कोई आवाज़ नहीं। मात्र 10 रुपये, 10 रुपया खर्चा किए, वो भी एक ही पीस लगा 5